भारतीय मौसम भवन देश जुड़े जो आबहार पूर्वाभास जारी कर एक नजरे जेने अगर हम सिनोप्टिक सिस्टम की बात करें जो प्रचलित है उसमें एक पश्चिमी विक्षोभ जो मिडिल और अपर ट्रफ पॉस्फेरिक वेस्टर्नीज में एक ट्रफ के रूप में लॉन्गिट्यूड 84 डिग्री ईस्ट और लैटीट्यूड 28 डिग्री नॉर्थ के ऊपर है और अगर एक चक्रवाती परिसंचरण की बात करें तो अब उत्तर पश्चिम उत्तर प्रदेश और उसके सटे क्षेत्र पर एक चक्रवाती परिसंचरण बना हुआ है निम्न छो मंडल में और एक चक्रवाती परिसंचरण पूर्वोत्तर असम और उसके सटे क्षेत्र में बना हुआ है और अगर हम अगर इक्वेटोरियल इंडियन ओशन और उसे सटे दक्षिण पूर्व बंगाल की खाड़ी पर एक दूसरा चक्रवाती परिसंचरण भी बना हुआ है निम्न छो मंडल में और उस चक्रवाती परिसंचरण से दक्षिण तमिलनाडु से होते हुए दक्षिण केरल तक एक ट्रफ रेखा भी बनी हुई है और उसके साथ साथ केरल तट के पास दक्षिण पूर्व सागर पर एक चक्रवाती परिसंचरण भी बना हुआ है इसके अलावा एक नया पश्चिमी विक्षोभ दैट वेस्टर्न सर्विस उत्तर पश्चिम भारत को 10 जनवरी से प्रभावित करने की संभावना है आज की जो हाइलाइट्स है इस परिचर्चा की वो है कि जो गंगा के मैदानी इलाकों में अगले तीन चार दिनों के दौरान घने से बहुत घने कोहरे की स्थिति जारी रहने की संभावना है इसके अलावा जो पश्चिम विक्षोभ आ रहा है उसके प्रभाव में और पूर्वी हवाओं के साथ इसके संपर्क के कारण 10 से बारह जनवरी के दौरान उत्तर पश्चिम भारत में वर्षा होने की संभावना है और अगर हम तापमान का पूर्वानुमान अगर, अगर अगले पाँच दिनों के लिए बात करें उसके लिए तो उत्तर पश्चिम और मध्य भारत में अगले दो दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में दो से चार डिग्री की गिरावट और उसके बाद से दो से चार डिग्री की वृद्धि होने की संभावना है उसके अलावा पूर्वी भारत में अगले दो दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में दो से चार डिग्री गिरावट उसके बाद उस पर कोई बड़ा बदलाव नहीं होगा अगर हम महाराष्ट्र की बात करें तो अगले दो दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेंटीग्रेड गिरावट उसके बाद से दो से तीन डिग्री सेंटीग्रेड की वृद्धि होने की संभावना है और गुजरात राज्य में अगले दो दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में कोई महत्वपूर्ण बदलाव नहीं होगा उसके बाद दो तीन डिग्री सेल्सियस की वृद्धि होने की संभावना है और हम अब आगे जो सब डिवीज़न वाइज मौसम की चेतावनी पर ध्यान देंगे आज एक के लिए जो कि सात तारीख है उसके लिए शीत दिवस की जो चेतावनी दी गई है हरियाणा पंजाब राजस्थान उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश के एकाध हिस्सों में और जो शीतलहर है उसकी जो चेतावनी दी गई है वो हिमाचल प्रदेश और राजस्थान के खाद हिस्सों में दी गई है उसके अलावा अगर हम कोहरे की बात करें तो घने कोहरे की जो चेतावनी दी गई है वो अधिकांश उत्तर राज्यों में दी गई है जहाँ पे हिमाचल प्रदेश पंजाब हरियाणा उत्तर प्रदेश बिहार झारखंड उड़ीसा और सब हिमालयन वेस्ट बंगाल सिक्किम में गहरे घने कोहरे की वार्निंग दी गई है उसके साथ साथ हिमाचल प्रदेश में जो ग्राउंड फ्रॉस्ट है पाला की चेतावनी दी गई है और जो कि हेल स्ट्रॉम है उसकी वार्निंग जो दी गई है वो सिक्किम में दी गई है असम मेघालय में दी गई है अरुणाचल प्रदेश में दी गई है अगर हम दो की बात करें जो कि कल आठ तारीख के लिए तो जो शीत दिवस की जो चेतावनी दी गई है वो हरियाणा पंजाब राजस्थान उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश में दी गई है उसके अलावा जो कोल्डवेव की जो चेतावनी है शीतलहर की वो भी कंटिन्यू रहेगी और जारी रहेगी हिमाचल मतलब प्रदेश और वेस्ट राजस्थान पश्चिमी राजस्थान में उसके अलावा जो कोहरे की वार्निंग है वो ऑरेंज अलर्ट दिया गया है क्योंकि घने से अति घना कोहरा की जो चेतावनी है वो पंजाब हरियाणा उत्तर प्रदेश में दी गई है और उसके अलावा अरुणाचल प्रदेश है वहाँ पे मेघ गर्जन की चेतावनी दी गई है उसके साथ साथ कोहरे की जो वार्निंग है वो हिमाचल प्रदेश में दी गई है बिहार झारखंड और उड़ीसा में दी गई है और हिमाचल प्रदेश में ग्राउंड फ्रॉस्ट की भी वार्निंग दी गई है पाले की भी वार्निंग दी गई है अगर हम तीन की बात करें तो जो गहरे से अत्यंत गहरा कोहरा की बात है वो चेतावनी है वो जारी रहेगी पंजाब हरियाणा उत्तर प्रदेश में उसके अलावा जो बिहार में है कोहरे की वार्निंग दी गई है और हिमाचल प्रदेश में भी घने कोहरे की वार्निंग दी गई है उसके साथ साथ हिमाचल प्रदेश में ग्राउंड फ्रॉस्ट की भी वार्निंग दी गई है और जो कोहरे की वार्निंग है वो जो कि उत्तर पूर्व राज्य हैं आसाम मेघालय नागालैंड मिजोरम मणिपुर त्रिपुरा में भी दी गई है और अगर हम चार की बात करें तो घने कोहरे की जो चेतावनी है वो हिमाचल प्रदेश उत्तर प्रदेश बिहार और उत्तर पूर्व के राज्य असम मेघालय नागालैंड मणिपुर और त्रिपुरा में भी घने कोहरे की वार्निंग दी गई है पांच के लिए जो घने कोहरे की वार्निंग है केवल उत्तर पूर्व राज्यों के लिए दी गई है असम मेघालय नागालैंड मिजोरम त्रिपुरा के लिए दी गई है उसके अलावा छः और सात में कोई भी महत्वपूर्ण मौसम की चेतावनी है नहीं दी गई है